हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू न्यू ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो वीडियो में बने रहिएगा। आज वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो अभी जाने वाले हैं रेस्टोरेंट, तो बाइक को तब तक खींचते हैं। सब जाने क्या खर्च लगे 1.5 लीटर से कम लगे तो कम के मोटरे जाते थे। तो अभी हम एग्जैक्ट नौबतपुर में हैं। अभी जा रहे हैं, कुछ पर्सनल काम है और काम करके वीडियो में फिर से बनेंगे। तो अभी वीडियो को थोड़ा पॉज करते हैं। सो फ्रेंड्स, होटल में आ चुके हैं। लग रहा है सो फ्रेंड्स, बिलिंग वगैरह हो रखा है, हम निकलते हैं अपने घर की ओर। मौसम काफ़ी ठीक है। तो फ्रेंड्स यार, वीडियो तो बहुत लोग देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं और ना वीडियो को लाइक। प्लीज़ यार, वीडियो को थोड़ा लाइक करो, सपोर्ट करो यार। बाइक चलाने में भी काफ़ी मज़ा आ रहा है। बहुत बहुत है, शाम का वक्त है। यहाँ पे रोड वगैरह का काम चल रहा है।
वीर है। वीडियो कैसा लग रहा है गाइस? इस टाइप आपके लिए यार बहुत ज़्यादा तेल भी, अभी समझ रहे हो तेल कितना महंगा हो रखा है, तब पर भी तो वीडियो को थोड़ा शेयर कर दिया करो भाई, और वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस यार वीडियो अगर अच्छा था तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।